भैया भैया, अरे ले मैं खाए ले यार। नहीं भैया ना खाई गए। आज बहुत हम दर्द बनने हो। क्या बात भाई, क्या चीज खाने को दे रहे हो? कौन चीज है भाई ये? अरे माँ बाबा इलायची है यार। ये बच्चों वाली चीज मेरे को खाने को दे रहे हो? मैं नहीं खाऊंगा भाई। दे मत खा साले दे। तो साला 1 रुपये वाली चीज छोड़ के चला गया। साला खुद फटीचर है, मुझे भी फटीचर बना के चला गया।